देखो हम सारे मुस्लिम समुदाय से लोग उठे हुए हैं कल मैंने अपील की सारी जो ज्बंदियां थी हमारे उन पे सरदार भाई भी हैं सिख भाई भी हैं कुछ पोलिटिकल लीडर भी हैं तो उन्होंने हमारी कॉल को एक्सेप्ट किया आज उसमें लोग आ भी गए हैं ठीक है हमारा यही एक एक मकसद है कि जो वक् बोर्ड अमेंडमेंट बिल हमारे घर लागू की है उसको तुरंत उसको खारिज किया जाए और हमारी पंजाब की गवर्नमेंट से हमारा निवेदन है भी इसको पंजाब में लागू होने से जैसे बाकी स्टेटों से आ रही है हमें पता लगा पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ने सामना कर दिया और झारखंड की मुख्यमंत्री जी ने सामना कर दिया उनका हम धन्यवाद करते हैं और माननीय भगवंत मान जी को हम कहते हैं बेनती करते हैं भी यहाँ पर भी वो आप अपना कोई ऐसा यहाँ पे कोई भी अपना बना के कैबिनेट या कोई भी तरीके से इस तो कानून को यहाँ लागू करने से रोका जाए। आज आप लोग ज्ञापन किसके नाम पे ज्ञापन दे रहे हैं डीसी साहब? मान्योग प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और माननीय प्रधानमंत्री जी इसके बाद क्या रणनीति होगी आगे की इसके बाद है? देखो आपने आज अपना मेमोरेंडम दे दिया बाकी हम ये संघर्ष हमारा जारी रहेगा ठीक है इसको रोका नहीं जाएगा ये चलता रहेगा एक बार हमें hame bharosa hai man lene hai pradhanmantri ji par unka dil kafi naram hai ve shayad wo apna naram ravaiya hamare prati rakhe parmdev singh bairola sadasya kisan sabha ke sahab rajnam theek hai toda is wakf board bare ki kehna hai jo inadi mang hai jayaz hai thoda thoda nawa bill ikayne ode virodh de vich aaye ne jehda rs da eh agenda eh bjp di sarkar ne eh kanun ikpaas kita idhar khilaf assi kisan de ton vallo pure musal panchare de dar khade hai te hak sach de hak dat ke daren oda pehra dhangge ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਪ੍ਰੀਤੀ ਨੀਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਭਾਜਪਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਅਸੀਂ ਹੱਕਦਾਰ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਰੇਕ ਵਰਗ ਨਾਲ ਕੋਲਸੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਚਾਹੇ ਕਿਸਾਨ ਵਰਗ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਅਰਵਾਜ ਹੋਵੇ ਐਦਾਂ ਹੀ ਹੁਣ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਬੁਝਾਇਦ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ